अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्पेशल एजुकेशन विद AK। आज हमारा जो टॉपिक है वो हेयरिंग लॉस फॉर न्यू नेट्स है, यानी नौज़ायदा बच्चों के लिए कौन से ऐसे टेस्ट किए जाते हैं कि उनकी हेयरिंग का अंदाज़ा लगा सकें। बिफोर आई स्टार्ट द लेक्चर प्लीज़ थम्स द बेल आइकन एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर। तो आज हम अपना टॉपिक का आगाज़ करते हैं। हमारा टॉपिक जो है वो टेस्ट ऑफ हेयरिंग लॉस ऑफ फॉर न्यू नेट्स है कि नौज़ायदा बच्चों के लिए कौन से ऐसे टेस्ट मुतारफ़ करवाए गए हैं जिनकी बदौलत हम ये जान सकते हैं कि बच्चा नुक्स समात का हामिल है। तो गुज़श्ता कुछ अरसे से और ख़ुसूसन नई टेक्नोलॉजी की आमद जहाँ दीगर शोबे जात में तहकीक हुई है, वहाँ इस शोबे में भी माहिरीन ने बहुत तहकीक की है और नए तरीक़ेकार और टेस्ट दरियाफ़त किए हैं। इस तहकीक की बदौलत नए बनाए जाने वाले टेस्ट न सिर्फ समात की महरूमी की पैमाइश करते हैं बल्कि एसाबी नकाइस के बारे में भी बताते हैं। बहुत छोटे बच्चों के लिए मदरजा झेल 2 किस्म के टेस्ट किए जाते हैं। नंबर 1 इलेक्ट्रिक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री, नंबर 2 ऑडियोमेट्रिक कैरोडल। तो सबसे पहले हम इलेक्ट्रिक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री को डिस्कस करते हैं कि टेस्ट का प्रोसीजर क्या है, इसके एडवांटेज क्या हैं और डिसएडवांटेज क्या हैं। तो इलेक्ट्रिक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री, इस टेस्ट को अगरचे मुख्तलिफ तरीक़ों से अप्लाई किया जाता है, लेकिन सबसे बेहतर तरीका ब्रेन स्टीम इलेक्ट्रिक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री यानी BSER है। टेस्ट का जो प्रोसीजर है वो इस तरह होता है कि इस टेस्ट में 3 नहायत ही छोटे इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल किया जाता है। इन इलेक्ट्रोड्स को मुतासरा फ़र्द किया बच्चे की पेशानी पर, दूसरा इसके ऊपर वाली जिल्द पर और तीसरा कान की पीछे वाली हड्डी पर लगाया जाता है। इन इलेक्ट्रोड्स को रखने के बाद बच्चे को आवाज़ का सिग्नल दिया जाता है। इस सिग्नल के जवाब में समाती एसाब इलेक्ट्रिक सिग्नल पैदा करते हैं। इन समाती एसाब के इलेक्ट्रिक सिग्नल्स को ये 3 इलेक्ट्रोड महसूस करते हैं और फिर इलेक्ट्रोड की मदद से माहिरीन या टेस्ट अप्लाई करने वाला बच्चे की समात का जायज़ा लेते हैं। चूँकि ये मशीन काफ़ी महंगी है और हर जगह दस्तयाब नहीं, मज़ीद इसको इस्तेमाल करने वाले तरबियत याफ्ता लोग भी हर जगह दस्तयाब नहीं हैं, इसलिए ये मशीन अभी सिर्फ तरक्की याफ्ता ममालिक में ही इस्तेमाल हो रही है। इस वजह से समाती नुक्स का शिकार लोगों को स्क्रीनिंग या फिर तशख़ीस यानी डायग्नोस्ट के ज़रिए ही तरीका भी आम तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके फ़ायदे क्या हैं? इस तरीक़ेकार के 2 बड़े फ़ायदे हैं। इससे बहुत छोटे बच्चे यानी चंद दिनों के बच्चे ये समाती नुक्स का मालूम किया जा सकता है। यानी जो बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे होते हैं, जो 1 दिन के, 2 दिन के, 3 दिन के, उनके जो है समाती नुक्स को इस तरह जांचा जा सकता है। ऐसे बच्चे जो दिमागी नुक्स का शिकार होते हैं और सिग्नल का जवाब रवायती तरीके से नहीं दे सकते, इन बच्चों का समाती नुक्स इस टेस्ट के ज़रिए मालूम किया जा सकता है, क्योंकि इस टेस्ट में बच्चे की तरफ से रस्मी जवाब की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब इस टेस्ट की कुछ खूबियाँ होने के साथ साथ इसमें कुछ खामियाँ भी पाई जाती हैं। अब देखते हैं कि हम इसकी खामियाँ क्या हैं। ये टेस्ट बहुत ही आहिस्ता फ्रीक्वेंसी की हामिल आवाज़ ये सिग्नल पर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता, ये जिससे ये मालूम नहीं होता कि समाती नुक्स कान के किस हिस्से में है। इस टेस्ट के दौरान ज़रूरी है कि बच्चा बिल्कुल खामोश हो, वरना टेस्ट कामयाब नहीं होता। ये टेस्ट पहले बयान किए गए टेस्टों का मुतबादिल नहीं हो सकता। अलबत्ता अगर किसी को इनके साथ इस्तेमाल किया जाए तो नुक्स समात को बेहतर तरीके से चेक किया जाता है। मतलब ये टेस्ट जो है ये स्क्रीनिंग या डायग्नोस्टिक टेस्ट का मुकाबला नहीं कर सकता, क्योंकि अगर बच्चा खामोश नहीं रहेगा दौरान टेस्ट, अगर वो किसी वजह से घबरा जाता है, वो रोना शुरू कर देता है, तो वो टेस्ट जो है वो बेकार हो जाए। सेकंड नंबर पे आता है ऑडिटरी कैरोडल टेस्ट। जदीद साइंसी जांच से और मुशाहिदे से ये बात ज़ाहिर हो चुकी है कि बहुत छोटे बच्चों को अगर अचानक आवाज़ दी जाए या उनके करीब आवाज़ पैदा की जाए तो वो मुख्तलिफ़ किस्म के जिस्मानी रिस्पॉन्स देते हैं। आमतौर पर बच्चे आवाज़ के जवाब में कुछ इस तरह रिस्पॉन्स करते हैं। बच्चे के दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, बच्चे के हिसाब में तनाव आ जाता है, सांस लेने में फ़र्क आ जाता है, बच्चा सर को हरकत देखता है, बच्चा जो है आंखें झपकाना शुरू कर देता है। कंप्यूटर या माइक्रो प्रोसेसर की इजाद ने इस सिलसिले में मज़ीद आसानियाँ पैदा कर दी हैं, क्योंकि इसकी बदौलत एक सिस्टम जिसे ऑडिटरी कैरोडल का नाम दिया गया है ईजाद हुआ है। ये ऑडिटरी कैरोडल सिस्टम बच्चे की उन जिस्मानी हरकत की पैमाइश करता है जो किसी आवाज़ के जवाब में पैदा होती हैं। माहिरीन के नज़दीक इस टेस्ट को अप्लाई करने का सबसे मुअज़्ज़न वक्त या उम्र वो है जब बच्चे की उम्र सिर्फ 4 दिन होती है।
AR کی طرح یہ ٹیسٹ بھی پہلے بیان کیے گئے ٹیسٹوں کا متبادل نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ ٹیسٹ نہ تو نقص سماعت کی اقسام کے بارے میں آگاہی کرتا ہے اور نہ ہی اس کی درجہ بندی یعنی لیول کے بارے میں بتاتا ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ نقص سماعت کا حامل بچہ یہ ٹیسٹ پاس کر جاتا ہے اور صحیح سماعت رکھنے والا بچہ نقص سماعت کا حامل قرار دیا جاتا ہے۔ چنانچہ ایسے ٹیسٹ جو اس ٹیسٹ میں نقص سماعت کا حامل قرار دیا جائے اس کا مزید روایتی طریقے سے چیک کیا جانا بہت ضروری ہے۔ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچے کا ابتدائی عمر میں یہ ٹیسٹ ضرور کروائیں تاکہ سماعتی نقص کی ضرورت میں مستقبل کی صورت میں بہتر طور پر نپٹا جا سکے۔ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ابھی یہ رجحان پیدا نہیں ہوا ہے۔ اس رجحان نہ پیدا ہونے کی وجہ بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاسپٹلز میں ابھی تک یہ سہولت مہیا ہی نہیں کی گئی اور نہ ہی والدین میں اس شعور کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا لیکچر ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ امید ہے آپ کو لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکیں۔ اپنی خاص